उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा, और प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर करना, और नीचे सिंबल के अंदर टू इंडियन एनिमल अड्डा के बटन को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और दोस्तों आपको अगर हमारे बकरों की वीडियो चाहिए तो ऊपर आई बटन में भी आपको अवेलेबल मिलेगी। आजू बाजू में दोस्तों आपको लिंक देख रही होगी, आप उसके ज़रिए भी बकरे की वीडियोज़ देख सकते हो। जज़ाकल्लाह खैर, दुआओं में याद रखना दोस्तों।